दोस्तों सबसे पहले मैं आप सबको विश करना चाहता हूँ वेरी हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। आज का दिन मतलब 15 अगस्त हमारे भारत का स्वतंत्रता दिन। इस पावन दिन पे मैं आप सबको, आपके परिवार को बधाई देता हूं और मैं ये आशा करता हूं, मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि आपने अपनी लाइफ में जो भी सपने देखे हुए हैं, आपके परिवार की आपसे जो आशाएं हैं, वो सारी आशाएं आप अपने सपनों को फुलफिल कर पाओ। आप अपनी लाइफ में जिस मुकाम तक पहुंचना चाहते हो उस मुकाम तक पहुंच पाओ और अपने परिवार के भी सारे सपनों को फुलफिल कर पाओ, ऐसी मैं आशा करता हूं, ऐसी मैं प्रार्थना करता हूं। और आप सबको एक मैसेज भी देना चाहता हूं कि अपनी लाइफ में हमेशा हार्ड वर्क, स्मार्ट वर्क करते रहो, आगे बढ़ते रहोगे। कभी भी कोई भी काम आपके सामने आए उस काम को एक्सेप्ट करो और उस काम को पूरा करने के लिए अपनी पूरी जान लगा दो, जिससे आप लाइफ में कभी भी पीछे नहीं रहोगे, हमेशा लाइफ में आगे ही आगे बढ़ते जाओगे। तो डेफिनेटली आज का दिन बहुत ही खुशी का दिन है। मैं आशा करता हूं कि आप आज का खुशी का दिन अपने परिवार के साथ स्पेंड करोगे। उसके साथ साथ आज आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आ चुका हूं, हैमस्टर कॉम्बैट एज वेल एज डॉग्स। जिस चीज के लिए हम लोग लास्ट 1-2 महीने से मेहनत कर रहे हैं, उसका फल 20 अगस्त के दिन हमें मिलने जा रहा है। कल के दिन डॉग्स की तरफ से अनाउंसमेंट आ चुकी है कि डॉग्स काफी सारी एक्सचेंजेस पे लिस्ट होने जा रहा है और अब तो डॉग्स का एयर ड्रॉप का चेकलिस्ट भी आ चुका है। मतलब 20 तारीख को डॉग्स का एयर ड्रॉप मिलने वाला है। मैंने डॉग्स के बारे में भी काफी सारी बार आपके साथ डिस्कस किया हुआ है। देखिए, मैंने आपको ये बोला था, सब्र का फल मीठा होता है, चाहे वो डॉग्स हो, चाहे वो हैमस्टर कॉम्बैट हो। अगर हम सब्र रखेंगे, मेहनत करते रहेंगे, जैसे मैंने आपको बताया, कोई भी काम आपके हाथ में आए कभी भी निराश नहीं होना है, हमेशा उसके लिए मेहनत करती रहनी है। और आज आप देख सकते हो डॉग्स के एयर ड्रॉप की अनाउंसमेंट आ चुकी है और वैसे ही विद इन नेक्स्ट फ्यू वीक्स हमें हैमस्टर कॉम्बैट की भी अनाउंसमेंट देखने मिलेगी। बिकॉज मैंने पहले ही आपको बताया हुआ है कि हम लोग यहाँ पे सिर्फ एक एयर ड्रॉप में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, हम मल्टीपल एयर ड्रॉप्स में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और मैं हर एयर ड्रॉप के बारे में आपके साथ यहाँ पे इंफॉर्मेशन एज वेल एज गाइड शेयर करता हूँ। बाकी टेलीग्राम पे कंटिन्यूअसली आपके साथ अपडेट भी करता हूँ। बिकॉज जब मल्टीपल चीजों में हम लोग काम करेंगे तो डेफिनेटली हमें सक्सेस मिलेगी। और आज के इंडिपेंडेंस डे, स्वतंत्रता दिन के अवसर पर मेरा आपसे प्रॉमिस है, वादा है कि ऐसी ही अर्निंग अपॉर्चुनिटीज फ्रॉम क्रिप्टो मार्केट में आपके साथ शेयर करता रहूंगा और हमेशा आप लोगों के साथ खड़ा रहूंगा, क्योंकि क्रिप्टो मार्केट के अंदर काफी टाइम से जुड़ा हुआ हूं। क्रिप्टो मार्केट के अंदर क्या क्या चीजें लोग यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा अपनी साइड अर्निंग कैसे कर सकते हैं उसके बारे में काफी नॉलेज हो चुका है। तो मैं ये चाहता हूं कि मैं अपना जो नॉलेज है वो अपनी कम्युनिटी के साथ शेयर करूं। और इनफैक्ट मैंने ऐसे काफी सारे एयर ड्रॉप में पार्टिसिपेट किया हुआ है और लोगों को यहाँ पे 2 से 3 लाख रुपए का भी अर्निंग करवाई है। तो वही मेहनत मैं आप लोगों के लिए भी करूंगा, अपनी पूरी कम्युनिटी के लिए करूंगा। लेकिन इसके लिए आपको डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब करनी होगी, बिकॉज कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट अगर आप मिस कर देते हो, एक बहुत बड़ी अर्निंग अपॉर्चुनिटी आपसे मिस हो जाएगी। और अगर वीडियो पसंद आता है, डेफिनेटली वीडियो को एक लाइक भी कीजिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग 2 चीजों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। एक है हैमस्टर कॉम्बैट, दूसरा यहाँ पे है डॉग्स। किस हिसाब से हम अपने कॉइन्स को विड्रॉ कर पाएंगे जब हमें एयर ड्रॉप मिलेगा। देखिए, दोनों के लिए विड्रॉवल प्रोसेस सेम रहने वाली है। तो डॉग्स से यहाँ पे आप आराम से 35 से 40 हजार रुपए कमा सकते हो। क्या प्राइस चल रहा है, किस हिसाब से सेल करेंगे, सारी चीजें बताता हूं। जैसे मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर आप देख सकते हो, काफी सारी बार डॉग्स के बारे में मैंने शेयर किया। इनफैक्ट वीडियोस के थ्रू भी डॉग्स के बारे में मैंने काफी बार शेयर किया हुआ है। और अब यहाँ पे डॉग्स का एयर ड्रॉप खत्म हो चुका है, इसका मतलब अब इसकी लिस्टिंग स्टार्ट होने वाली है। लोगों ने ऑलरेडी डॉग्स के अंदर टोकन्स कमा लिए हैं, इन टोकन्स को अब सेल करने का टाइम आ चुका है और अपने बैंक अकाउंट के अंदर प्रॉफिट लेने का टाइम आ चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डॉग्स में ओपन कर लेता हूं तो डॉग्स का इंटरफेस पूरा चेंज हो चुका है। इन लोगों ने यहाँ पे चेकलिस्ट दे दिया, आप देख सकते हो डॉग्स एयर ड्रॉप चेकलिस्ट यहाँ पे आ चुका है। जैसे ही हम इस पे क्लिक करते हैं, देखिए यहाँ पे 2 मैंडेटरी चीज है। वन इज फॉलो ऑफिशियल चैनल, आपको यहाँ पे डॉग्स कम्युनिटी मतलब डॉग्स की जो टेलीग्राम चैनल है इसको सब्सक्राइब मतलब ज्वाइन कर लेना है। और दूसरा यहाँ पे डॉग्स का जो x.com मतलब डॉग्स का जो ट्विटर है उसको आपको फॉलो कर लेना है, जो मैंने यहाँ पे कर लिया है। अब आप यहाँ पे देख सकते हो, उसके बाद प्रिपेयर योर वॉलेट, यहाँ पे इंस्टॉल टोन कीपर वॉलेट को आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। बहुत ज्यादा सिंपल है, प्ले स्टोर में जाओ, ऐप स्टोर पे जाओ, वहां पे टोन कीपर टाइप करो
और यहाँ पे टोन कीपर मैं आपको दिखा भी देता हूँ। टोन कीपर इस हिसाब से आपको वॉलेट देखने मिल जाएगी। सिंपली इस वॉलेट, जैसे ही आप वॉलेट को डाउनलोड करोगे, इंस्टॉल करोगे, वहां पे 24 वर्ड्स का एक फ्रेज मिलेगा, उसको एक नोटबुक के अंदर आप नोट डाउन कर लीजिए, बिकॉज जिस दिन 20 तारीख को एयर ड्रॉप आएगा उस दिन वो 24 वर्ड्स का जो पास फ्रेज है उसकी आपको जरूरत पड़ेगी। अब जैसे ही आप टोन कीपर वॉलेट ओपन करोगे, यहाँ पे देखिए एक तो टोन कीपर इंस्टॉल कर लिया जैसे डॉग्स वालों ने हमें बोला था। यहाँ पे अपने टोकन्स को सेल करने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे अपने टोन कॉइन भी ऐड कर लिए हैं। डॉग्स के विड्रॉवल के लिए टोन कॉइन की जरूरत पड़ेगी। अब ये चेकलिस्ट यहाँ पे आ चुका है, जिस चीज का हमने यहाँ पे सारी तैयारी कर ली। अब हमें ध्यान रखना है कि कौन सी एक्सचेंज पे ये लिस्ट होने वाला है और किस हिसाब से हम लोग सेल कर सकते हैं। बहुत ज्यादा सिंपल है। जैसे डॉग्स यहाँ पे हमारे पास आ गया ना, आपने वॉलेट आई होप यहाँ पे कनेक्ट करके रखी है। अगर नहीं अभी तक कनेक्ट की तो आप यहाँ पे ऊपर आपको ऑप्शन मिल जाएगा, अपनी टोन कीपर वॉलेट को फटाफट कनेक्ट कर लो। उसके बाद आपको क्या करना है, मेनली यहाँ पे एक क्लेम का ऑप्शन देखने मिल जाएगा। जैसे ही हम लोग यहाँ पे क्लेम पे क्लिक करेंगे, हमारे जो डॉग्स टोकन होंगे वो यहाँ पे हमारी टोन कीपर वॉलेट के अंदर ट्रांसफर हो जाएंगे। सिंपली हमें क्या करना है, हमारे पास यहाँ पे जैसा आप देख पा रहे हो टोन कॉइन दिख रहा है, यूएसडीटी दिख रहा है, उसके बाद उसके नीचे आपको देखने मिलेगा डॉग्स। सिंपली अभी यहाँ पे डॉग्स नहीं है बिकॉज लॉन्च नहीं हुआ, वहां क्लेम का ऑप्शन नहीं आया, 20 तारीख को आएगा। वहां पे सिंपली क्लेम कर लेना है, यहाँ पे ट्रांसफर हो जाएगा। उसके बाद डॉग्स पे क्लिक करना है। मैं यहाँ पे टोन कॉइन के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे ऊपर आपको सर्च कर लेना है DOGS डॉग्स। करंटली यहाँ पे नहीं है इसलिए मैं टोन सिलेक्ट कर रहा हूँ। नीचे आपको सिलेक्ट कर लेना है। ये चीजें आपको बहुत फटाफट करनी पड़ेगी, तभी आप फटाफट यहाँ पे अपने कॉइन को सेल कर पाओ। उसके बाद यहाँ पे USDT नीचे ले लेना है। जितने डॉग्स आपको मिलते हैं, जितने कॉइन्स मिलते हैं, यहाँ पे एंटर कर लेना है। जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल मैं यहाँ पे 1 एंटर कर रहा हूँ और इसको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देना है और आपके जो डॉग्स कॉइन होंगे यहाँ पे स्लाइड कर देना है। डॉग्स कॉइन USDT मतलब डॉलर वैल्यू के अंदर कन्वर्ट हो जाएंगे। उसके बाद USDT को INR में कन्वर्ट करके बैंक अकाउंट में लेने का प्रोसेस तो बहुत सिंपल है। एक वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अब कौन सी एक्सचेंजेस पे लिस्ट होने वाला है तो वो भी इंफॉर्मेशन आ चुकी है। आप सबसे पहले मैंने यहाँ पे अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपके साथ शेयर किया हुआ है कि CoinDCX के ऊपर लिस्ट होने वाला है। आप देख सकते हो हाउ मेनी CoinDCX की तरफ से ऑफिशियल ट्वीट आ चुका है। तो CoinDCX की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। और साथ में CoinDCX से बेनिफिट क्या होगा, जितने भी डॉग्स आपको मिलेंगे उसका 100% बोनस आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हो। मेक अ न्यू पोस्ट विद गेटिंग रेडी टू विन अप टू 100% ऑफ माई डॉग्स रिवॉर्ड ऑन CoinDCX along with the screenshot and use dogs on CoinDCX. Dogs reward to win up to 100% बोनस। तो यहाँ से तो आपको डॉग्स कॉइन मिलेंगे, साथ में CoinDCX भी आपको डॉग्स कॉइन एज ए रिवॉर्ड देगा, जिसको भी सेल करके आप अपने बैंक अकाउंट के अंदर विड्रॉ कर पाओगे। पूरा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन के अंदर CoinDCX की आपको लिंक मिल जाएगी, वहां पे रजिस्टर कर लेना है, KYC कर लेना है। और यहाँ पे आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे लिंक टेलीग्राम की भी आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। एक गूगल फॉर्म, देखिए फिल द गूगल फॉर्म ऑन ट्विटर, मैंने ट्विटर के ऊपर आपके साथ 4th पॉइंट पे आप देख सकते हो फिल दिस फॉर्म विथ योर पार्टिसिपेशन पोस्ट लिंक, जिससे आपको CoinDCX की तरफ से भी एयर ड्रॉप मिलेगा, डॉजकॉइन ऑफिशियल की तरफ से भी आपको एयर ड्रॉप मिलेगा। डायरेक्टली यहाँ पे डबल धमाका हो जाएगा, तो इस चीज को आपको मिस नहीं करना। साथ में और काफी सारी एक्सचेंज पे डॉग्स लिस्ट होने जा रहा है। अगर हम यहाँ पे डॉग्स की ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल के ऊपर जाते हैं तो इन लोगों ने यहाँ पे शेयर किया हुआ है, देखिए वेयर वुड यू प्रीफर टू ट्रेड डॉग्स, और यहाँ पे काफी सारी एक्सचेंजेस पे आने वाला है। नंबर 1 बाइनेंस, अनाउंसमेंट जल्द देखने मिल सकता है। सेकेंड OKX, अनाउंसमेंट ऑलरेडी आ चुका है। थर्ड बाइबिट, अनाउंसमेंट ऑलरेडी आ चुका है। OKX की, बाइबिट की सारी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पे भी जाके अकाउंट बना के KYC आप कर सकते हो, जिससे लास्ट मोमेंट पे जहां पे सबसे फास्टेस्ट मिल रहा होगा ना, वहां पे हम लोग करेंगे, जो मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूंगा कि यहां से आप कर लो। लेकिन अभी के लिए हमें क्या करना है, सारी लिंक्स बाइनेंस, OKX, बाइबिट और CoinDCX चारों पे हमें अपना अकाउंट बना के रख लेना है, KYC करके रख लेना है, जिससे लास्ट मोमेंट पे, बिकॉज बहुत ज्यादा भागा दौड़ी हो सकती है, बहुत ज्यादा क्रिटिकल टाइम हो सकता है, ऑन 20th जब एयर ड्रॉप मिलता है लास्ट मोमेंट पे कोई भी दिक्कत ना आए। इसीलिए चारों लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, चारों पे आप अपना अकाउंट बना सकते हो। बाकी यहाँ पे इनकी तरफ से और काफी सारी अपडेट्स आ रही है। देखिए इट्स ओवर नाउ, व्हाट अ राइड,
5 वीक यहाँ पे डॉग्स चला, उसके बाद यहाँ पे इसका लिस्टिंग आ रहा है। वी आर thrilled to announce that dogs will be listed on Bybit for spot trading। और एक डॉग्स की खास बात है, एक अच्छी बात है, यहाँ पे आप देख सकते हो डॉग्स प्रिंसिपल्स। सबसे पहली चीज आप देखिए, नो लॉक्स और वेस्टिंग, मतलब आपके टोकन लॉक नहीं होंगे। उसी टाइम पे जिस दिन आपको एयरड्रॉप मिलता है उसी दिन आप अपने टोकन्स को सेल कर पाओ। दूसरी चीज, नो इन्वेस्टर्स, जब इन्वेस्टर्स ही नहीं है, बड़े जो वेंचर कैपिटलिस्ट है वो अपने कॉइन्स को सेल ही नहीं करेंगे, तो कॉइन के प्राइस में भी इतना खास डंप देखने नहीं मिलेगा, जिससे यहाँ पे कम्युनिटी का बेनिफिट होगा। अब एक कॉइन का अगर आप OKX प्री मार्केट के अंदर जाके देखते हो, पर कॉइन प्राइस हमें देखने मिल रहा है 0.05 टू 0.06 USDT के आसपास। इसका मतलब 50 से 60 पैसे के आसपास एक कॉइन का प्राइस चल रहा है। इसका मतलब अगर आपने 30,000 कॉइन और 50 पैसे के आसपास, तो 15,000 रुपए के आसपास का बेनिफिट एयर ड्रॉप आपको डॉग्स की तरफ से मिल सकता है। बाकी इसके बारे में और कोई बड़ी अपडेट आती है तो हमारे टेलीग्राम चैनल जो है क्रिप्टो किंग केयूर, यहाँ पे आपके साथ शेयर करता रहूंगा। आपको 1% भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अब हेमस्टर कॉम्बैट की तरफ से क्या अपडेट आ रही है, तो यहाँ पे 2 जगह पे हेमस्टर कॉम्बैट ने अपना चेकलिस्ट दे दिया, जो आपको पता होगा ऑलरेडी। एक है यहाँ पे अचीवमेंट सेक्शन के अंदर, तो अचीवमेंट सेक्शन के अंदर भी एटलीस्ट एक यहाँ पे आपको करके रखना है। मेरा एक यहाँ पे 25 लेवल तक बाकी है, कुछ दिनों के अंदर मैं ये भी फर्स्ट कार्ड यहाँ पे कलेक्ट कर लूंगा। साथ में दूसरी चीज, अगर आप एयर ड्रॉप सेक्शन के अंदर जाते हो, यहाँ पे भी चेकलिस्ट आ चुका है, इस चेकलिस्ट को हमें यहाँ पे फुलफिल कर लेना है। बाकी विड्रोवल के अंदर देखिए डॉग्स की अनाउंसमेंट आ चुकी है, उसी हिसाब से हेमस्टर कॉम्बैट की तरफ से भी जल्दी अनाउंसमेंट देखने मिल सकती है, जिससे हमें हेमस्टर कॉम्बैट में भी क्लेम का ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन एक बार जैसे डॉग्स को हम क्लेम करके विड्रॉ करेंगे, अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे, तो एक प्रैक्टिस भी हमें हो जाएगी कि किस हिसाब से काम करना है, जिससे जैसे हेमस्टर कॉम्बैट की तरफ से बड़ा एयर ड्रॉप मिलेगा उस दिन हम लोग यहाँ पे आराम से पूरा प्रोसेस कर पाएंगे। तो डेफिनेटली हेमस्टर में भी जो भी आप काम कर रहे हो करते रहो। मेन चीज ये है कि स्पेशल्स के अंदर जाके न्यू कार्ड्स में काफी सारे नए कार्ड्स देखने मिल रहे हैं, जिसमें कम से कम कॉइन बैलेंस का यूज करके ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट पर आवर बढ़ रहा है। उन कार्ड्स को यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा कलेक्ट करो, मैक्सिमम नंबर ऑफ कीज को कलेक्ट करो और अपने लेवल को यहाँ पे लोड या फिर उसके बाद क्रिएटर तक लेके जाने की ट्राई करो, जिससे यहाँ पे आपको बड़े से बड़ा एयर ड्रॉप मिल पाए। और दोस्तों साथ में अभी तक आपने कितने डॉग्स कॉइन कलेक्ट किए हुए हैं वो डेफिनेटली मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, जिससे हम ये भी फाइंड आउट कर पाएंगे कि पोटेंशियली कितना एयर ड्रॉप 20 तारीख को आपको मिल सकता है। बाकी दोस्तों हेमस्टर कॉम्बैट को कहां से इन्वेस्टमेंट आएगा, हेमस्टर कॉम्बैट के पास एयर ड्रॉप में देने के लिए फंड कहां से आएगा, उसके बारे में भी हेमस्टर कॉम्बैट की तरफ से एक इंफॉर्मेशन आ रही है, जिसके बारे में भी एक वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं, जिससे हमें ये भी पता चलेगा कि पोटेंशियल कितना एयर ड्रॉप हेमस्टर से भी हमें मिल सकता है। बाकी दोस्तों आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आज का वीडियो पसंद आया है डेफिनेटली वीडियो को एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब के बाजू में आपको बेल आइकन भी मिल जाता है, वो भी प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों इसके साथ आज का वीडियो खत्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, थैंक यू, जय हिंद।